परेशान तो आप हो रहे होंगे कि इस गाड़ी के अंदर हम ब्लैक ऑयल क्यों यूज़ कर रहे हैं। दरअसल ये लिक्विमूली ब्रांड है और लिक्विमूली का MOS2 एक फार्मूला होता है जो इस ऑयल के अंदर मिक्स होता है, और ये ऑयल के अंदर जो मिक्स फार्मूला होता है इसकी वजह से ऑयल का कलर ब्लैक होता है। इस फार्मूले को गाड़ी के इंजन के अंदर डालने का, ऑयल के अंदर डालने का जो फ़ायदा होता है कि इंजन के अंदर जो फ्रिक्शन होती है एक तो वो कम हो जाती है और गाड़ी का इंजन स्मूथली होता है। और इस ऑयल को यूज़ करने का सबसे बड़ा बेनिफिट होता है कि आपकी गाड़ी की फ्यूल एवरेज बेहतर हो जाती है। 10W40 जो होता है ये बारीक होता है और बारीक ऑयल की हमेशा माइलेज अच्छी होती है। ये जर्मनी का ऑयल है और इसका फार्मूला इसके अंदर मिक्स है और जेन्युइन इंजन है, तो आप ये लिक्विमूली का ऑयल यूज़ करें, इससे इंशाल्लाह आपकी गाड़ी जो है वो बेहतरीन रिजल्ट देगी। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार, इसी गुजरांवाला रोड, चनाचौक, हाफिजाबाद। अल्लाह हाफिज़।